केवल तेज दिमाग वाले ही बता सकते हैं। अब इस पाकिस्तानी अम्ब्रेला का कलर देखें और अब इस पैलेस्टीनी अम्ब्रेला का कलर देखें और अब इस ईरानी अम्ब्रेला का कलर देखें। अगर आप इनका कलर भूल गए तो गई आपकी मेमोरी काम से। चलिए बताइए पाकिस्तानी अम्ब्रेला का कौन सा कलर था। क्या आपने सी वाला देखा था? लाइक करके बताएं। अब बताएं पैलेस्टीनी अम्ब्रेला का कौन सा कलर था। क्या आपने बी वाला देखा था? सब्सक्राइब करके बताएं। क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से ईरानी अम्ब्रेला का कौन सा कलर था? इसका असली कलर कमेंट में जरूर बताना।